जी बेटा, यहां से पढ़ें ये जो फॉर्मेट्स हैं। देयर आर द नंबर ऑफ कॉन्सिक्वेंसेज ऑफ यूजिंग द एनसीबीआई डाटा मॉडल फॉर बिल्डिंग द डेटाबेस सेंटर जनरेटिंग रिपोर्ट। सम ऑफ दीज आर डिस्कस्ड इन द रिमाइंडर ऑफ द सेक्शन। जेनबैंक फॉर्मेट। जेनबैंक प्रेजेंट्स अ डीएनए सेंटर व्यू ऑफ द सीक्वेंस रिकॉर्ड। जेन पेप्ट प्रेजेंट्स द इक्विवेलेंट protein centered view to maintain compatibility with these historical views. Some mappings are performed between the features on the different sequences or between overlapping features on the same sequence. In GenBank format, the protein product of the coding region's feature is displayed as a translation qualifier, not as a sequence that can have its own feature. The largest protein feature on the product bio sequence is used as a product qualifier. Some of the features that are actually annotated on the protein biosequence is the NCBI data model, such as the mature peptide or the single peptide, are the mapped onto the DNA coordinate system through the CDS intervals in the GenBank format. The gene features named as a region on a sequence, typically covering anything known to the affect the gene phenotype. Other features contained in this region will pick up the gene qualifier from the gene feature. Thus, there is no need to separately annotate the gene qualifier on the other features. ये आपने वैसे GenBank का फॉर्मेट देखा हुआ है, लेकिन जैसे ही FASTA फॉर्मेट पढ़ेंगे उसके बाद मैं आपको ये दोनों दिखाऊंगा। इसकी बहुत डिटेल और निटिग्रिटीज उसने बताई हुई है, हम इस डिटेल में नहीं जाएंगे, लेकिन जस्ट हम ये चैप्टर को कंप्लीट करना चाह रहे हैं। मुझे इसके अंदर जो डाटा मॉडल उसने यूज किया हुआ है उसके मुताबिक वो ऑटोमेटिकली जो जो उसको सीक्वेंस दिया जाता है, उस सीक्वेंस के अंदर जो सीक्वेंस जीन के क्राइटेरिया को क्वालिफाई करता है उसको जीन में डाल देता है। पूरे सीक्वेंस के अंदर जो क्राइटेरिया जीन को क्वालिफाई करता है वो जीन में डाल देता है। और जब हम ये सीक्वेंस देखेंगे, ओरिजिनल ये फॉर्मेट देखेंगे, तो उसमें आपको वो जीन यहाँ से लेकर यहाँ तक, जीन यहाँ से लेकर यहाँ तक, जीन यहाँ से लेकर यहाँ तक, ऐसे उसने दिखाया हो। जी अभी देखते हैं इसको जरा, ये थोड़ा सा पढ़ लें एक पेज। जी फास्ट ए फॉर्मेट। FASTA format contains a definition line as sequence characters and may be used as input. GenBank में कोई ऐसी चीज नहीं थी, जबकि ये FASTA यहाँ से start हो रहा है, बल्कि ये सारे का सारा जो इसका identifier है। जी please। Characters and may be used as input to variety of the analysis program. The definition line starts with the right angle brackets and is usually followed by the sequence identifiers in a permissive parsable forms, as in the example. The remainder of the definition line parsable form. The remainder of the definition line, which is usually a title for the sequence, can be generated by the software from feature and other information in a new prot search for the segmented biosequence. Each raw biosequence part can be presented separately with a dash separating the segment. The regular blast such as search services use a method for producing search database, so the resulting hits will map the individual GenBank records. The segmented biosequence can also be treated as a single sequence, in which the case as the raw components will be concatenated. This form is used for the generating the blast neighbors in Entrez, see chapter 7. Detail mein hum aage jaake dekhe blast dekhe. Blast, the basic local alignment search tool blast. The basic local alignment search tool. ये लिख लें जी, basic local alignment search tool. Is a popular method of the ascertaining sequence similarity to blast. Ascertaining, ascertain किसे बोलते हैं? पता लगाना, ढूंढना. जी. Ascertaining sequence similarity, the blast programs take a query sequence supplied by the user and the searches it against the entire database. Sequences maintained at the NCBI. The output for the each hit is sequence aligned, and these hit can combine into the sequence. Exactly. यहाँ पर वर्ड आ रहा है hit. ठीक है, तो जहाँ पर दो sequence आपस में मिलते होंगे वो उसको hit कहता है. जी. Details on the performing blast searches can be found in the chapter 8. The resulting sequence ANOT can be used to generate the traditional blast printed report, but it is much more useful when viewed with the software tools such as the Entrez and the Sequent. The viewer in this program is now designed to display an Hello, awaaz nahi aa rahi.
हेलो, द रिजल्टिंग सीक्वेंस अनोट जी अभी भी ठीक नहीं है आई जी, सर. अब आ गई है अनोट, ये एनोटेटेड सीक्वेंस कैन एनोटेशन। बी यूज कैन बी यूज टू जनरेट द प्रिंटेड रिपोर्ट बट इज मच मोर यूजफुल व्हेन व्यूड विद द सॉफ्टवेयर टू सच एज द एंट्रेंस सीक्वेंस. द व्यूअर ऑफ दिस प्रोग्राम इज नाउ डिजाइन टू डिस्प्ले अलाइनमेंट इंफॉर्मेशन इन यूजफुल फॉर्म्स. फॉर एग्जाम्पल द ग्राफिकल व्यू शोज ओनली द इंसर्शन एंड डिलीशन रिलेटिव टू द क्वेरी सीक्वेंस वेयर एज अलाइनमेंट व्यू Patches the individual sequence and displays the mismatches between the bases or the residues in the aligned regions. The sequence view shows the alignment details at the level of the individual bases or the residues. This ability to zoom in form रेजिड्यूज, and over. रेजिड्यूज लिख लें, रेजिड्यूज क्या होते हैं, रेजिड्यूज क्या होते हैं वैसे पता किसी को? सीक्वेंस जो रेजिड्यूज लेफ्ट ओवर्स होते हैं जो नहीं, रह रेजिड्यूज जाते हैं. वो आपकी बात ठीक है, जनरल जनरल लिटरेचर में उसका मतलब यही है, लेकिन जहां पर हम ये बात करेंगे बायोलॉजी की, तो रेजिड्यू का मतलब अमीनो एसिड्स, अच्छा ठीक है। और वो वाले अमीनो एसिड जो कि पॉलीपेप्टाइड के अंदर लगे होंगे, और जब खाली अमीनो एसिड होगा तो वो अमीनो एसिड कहलाएगा। जब वो अमीनो एसिड एक पॉलीपेप्टाइड चेन बना रहा है तो हम कहेंगे तीसरे नंबर वाला, चौथे नंबर वाला रेजिड्यू, पांचवें नंबर वाला रेजिड्यू। और जब अकेला अमीनो एसिड के स्ट्रक्चर का जिक्र कर रहे होंगे तो उसको अमीनो एसिड कहेंगे। जी This ability to zoom in form an overview to find details make it much easier to see the relationships between the sequences than with a single report. Finally, the sequence anode or any other end of its sequence lines can be passed to the other two, such as the banded or the grabbed alignment programs for the refinement. The results may be then sent back to the display program. वेरी गुड, ठीक है। ये रिदा बड़े अच्छे तरीके से लिख रही होती है, बाकी तमाम भी लिखा करें। ये एंड के ऊपर मैंने आपकी नोटबुक देख रही है और इसकी बेस के ऊपर मैंने मार्क्स दे रहे हैं। मेरी राइटिंग भी समझा नहीं सर आपको. चले एनी हो, जो भी है मकसद ये है कि लिखा होना चाहिए। एंड राइटिंग तो ठीक अब सही होगी, ऐसी कोई बात नहीं। जी एंट्रेस बेटा, द एंट्रेस सीक्वेंस रिट्रीवल प्रोग्राम वाज मिश वाज शुलर, डिजाइन टू ये टेक द जर्मन नेम एडवांटेज है। ऑफ द कनेक्शंस जी, Advantage of the connections that are captured by the NCBI data model. For example, the publications in the sequence record may contain the Medline UID or PubMed ID. These are the direct links to the PubMed article which entrance can retrieve. In addition, the product sequence locus of the coding reference. एंट्रेज एक छोटा डेटाबेस है जो कि ये इन आईडी को रिट्रीव करता है जी, मेडलाइन की और पबमेड के। Coding region feature point to the protein product biosequence which interest can also retrieve the links on the in the data model allow the retrieval of the linked records at the touch of the button. The genome division in the interest takes further advantage of the data model by providing on the fly display of the certain regions of large genomes as in the case when one hits the plot table button in web interest. Sequin is a submission tool that takes the raw sequence data and other biological information. Sequin is a submission tool that takes raw sequence data. ये वो चीजें आपको बता रहा है जब हम NCBI के ऊपर अपना सीक्वेंस सबमिट करवा, ठीक है। क्योंकि ये सारी चीजों से हम मैं गो थ्रू हुआ हुआ हूँ, क्योंकि मेरे बहुत सारे सीक्वेंसेस यहाँ पर पड़े हुए हैं NCBI के ऊपर। जी Takes the raw sequence data and other biological information and assembles a record for the submission of one of the DDBJ, EAMBL and the GenBank databases. In ठीक it है। makes multiple use of the NCBI data model and takes the advantages of the redundant और information याद to रखिएगा validate. एक छोटी और चीज, ये जो आपका कोर्स है इसके अंदर बेशुमार टर्मिनोलॉजी और एब्रीवेशन और शॉर्ट फॉर्म इस्तेमाल होती है। हमने आमतौर पर अक्सर देखा है कि अगर एक्सटर्नल आए तो वो इस तरह छोटी छोटी बातें जो है ना, ये एब्रीवेशन वगैरह पूछ लेंगे, EAMBL पूछ लेंगे, DDBJ पूछ लेंगे, फास्ट ए फॉर्मेट किसका है, तो ये इस तरह के एब्रीवेशन ओवरऑल पूरे कोर्स के अंदर चलते हैं, तो इनको भी जरा थोड़ा सा तवज्जो दिया करो। जी बेटा आगे। फॉर एग्जाम्पल बिकॉज ऑफ द यूजर सप्लाइज बोथ ऑफ द न्यूक्लियोटाइड
and protein sequences. Sequence can determine the coding region location one or more intervals on the nucleotide that through the genetic code produce the protein product. It compares the translation of the coding region to supply the protein and reports many discrepancy. It also makes sure that the each biosequence has a biosource information applied to it. The requirement can be satisfied for the nucleotide and its protein product by placing it a single biosource descriptor on the NecProt sec. Sequence viewers are also interactive in the double clicking on the existing item showing the GenBank flat file paragraph or a line in the graphical display of the features on a sequence will launch the editor for that item, e.g. feature descriptor or the sequence data. Locus link. Locus link is an NCBI project to link the information applicable to the specific genetic loci for several disparate databases. Information maintained by the locus link includes official nomenclature, aliases, sequence accession, particularly reference sequence accession, phenotypes, enzyme commission numbers, map information, and Mendelian inheritance in the man locus number. Locus link kya hai? Har us locus ko usne link kiya hua hai aur tamam databases ke saath wo locus जिसकी इंफॉर्मेशन हम लेना चाह रहे हैं वो तमाम दूसरे डेटाबेसेस के साथ लिंक्ड है कि इसकी क्या क्या इंफॉर्मेशन बाकी और डेटाबेसेस में पड़ी है। Each locus is assigned a unique identification number which additional database can be referenced. Locus bank, locus link is described in the greater detail in chapter 7. ठीक हो गया, कंक्लूजन पढ़ें जरा। NCBI data model is a natural mapping of the how biologists think of the sequence relationships and how they unearth that these sequences these data sentence दोबारा पढ़ें ये पूरे चैप्टर की जान है ये वाला सेंटेंस ये पूरा चैप्टर हमने इसलिए पढ़ा है कि हमें ये पता चल सके कि सारे के सारे चैप्टर के अंदर सारे का सारा इंफॉर्मेशन जो है जिसको हम रिट्रीव करना चाह रहे हैं वो इंफॉर्मेशन कैसे डिस्ट्रीब्यूट हुई या कैसे बिखरी पड़ी NCBI data model is a natural mapping of how biologists think of sequence. जब एक सीक्वेंस सबमिट होता है तो उस सीक्वेंस से क्या क्या चीजें लिंक करती हैं उससे प्रोटीन कैसे बनती है उससे प्रोटीन का स्ट्रक्चर कैसे बनता है उससे एंजाइम्स कैसे बनते हैं उससे क्या कौन कौन से फिनोटाइप अटैच्ड हैं उससे उसके एलियाज क्या हैं उसके नोमेनक्लेचर क्या है उसका एक्सेशन नंबर क्या है और वो जो लोकस है वो जो सीक्वेंस है वो मंडेलियन इनहेरिटेंस इन मैन जो डेटाबेस है उसके अंदर किस तरह शोर होता है उसकी मैप इंफॉर्मेशन क्या है तो एक डेटा जो कि सीक्वेंस के तौर पर एक बायोलॉजिस्ट सबमिट करवाता है तो उसके रिलेशनशिप देखे जाते हैं कि हाउ दे एनोटेट दीज सीक्वेंसेस आगे चलें दिस डेटा द डेटा दैट रिजल्ट्स कैन बी सेव्ड जी जोया दी डेटा दैट रिजल्ट कैन बी सेव्ड पास्ड टू अदर एनालिसिस प्रोग्राम्स इसको मॉडिफाई किया जाता है पास्ड टू अदर प्रोग्राम किया जाता है एंड देन डिस्प्लेड ऑल विदाउट हैविंग टू गो थ्रू द मल्टीपल फॉर्मेट कन्वर्जन्स तो उस एक सीक्वेंस के कई मल्टीपल कन्वर्जन्स होते हैं द मॉडल डेफिनेशन concentrates on fundamental data elements that can be measured in a laboratory such as the sequence of an isolated molecule as new biological concepts are defined and understood the specification for data can be easily expanded without the need to change existing data software tools are stable over time and only incremental changes are needed for a program to take advantages of the new data fields वो कह रहा है कि जो डेटा मॉडल उस सीक्वेंस के ऊपर काम कर रहे होते हैं पूरे का पूरा वो प्रोग्राम चेंज नहीं करना पड़ता उसके अंदर छोटी मोटी इंक्रीमेंटल चेंजेस की जाती हैं और वो आपका जो प्रोग्राम है वो आपके डेटा को अच्छे तरीके से मैनिपुलेट करके डिफरेंट फॉर्म्स के अंदर शो कर रहा होता है मिसाल के तौर पर साइटेशन है सीक्वेंस स्ट्रक्चर और मैप्स है रिड्यूसेस द कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ द डेटा मॉडल providing neighbors and link between individual records increase the richness of the data and enhances the likelihood of the making discoveries from the database to ye pure is chapter ka conclusion usne diya hai ki har ek jo data hai usse beshumar links
अटैच किए जाते हैं, उसकी स्ट्रक्चर देखे जाते हैं और उसमें बहुत सारी फीचर देखी जाती हैं। आमतौर पर एक साइंटिस्ट रॉ डाटा सीक्वेंस सबमिट करवाता है, लेकिन उससे बेशुमार इंफॉर्मेशन हमें मिलती है अगर हम डाटा सेट्स यूज करें, और डाटा सेट्स डेफिनेटली लिखने पड़ते हैं, वो एल्गोरिथम्स होते हैं और वो प्रोग्राम्स होते हैं। ठीक है जी, तो ये जो चैप्टर है ये एक आपको बेसिक जरूर देता है लेकिन बिल्कुल ऐसे ट्रिवियल नहीं है, अनइम्पॉर्टेंट नहीं है, लेकिन इसने आपको बेसिक दी कि कैसे किस तरीके से आप सबमिट डाटा करवाते हैं और उससे फिर किस तरीके से ये काम चलता है। आपके इंटरेस्ट को बरकरार रखते हुए ये देखें, हमने 32 पेज से पढ़ना था, 32 पेज से हमने पढ़ना था। ठीक है जी, इसको हम हल्का हल्का सा टच करते हैं, मैं आज इसको खत्म करना चाह रहा हूँ, लेकिन उससे पहले मैं अभी तक हमने जो चीजें ये तीनों फॉर्मेट पढ़े हैं, ये तीनों फॉर्मेट मैं जरा आपको दिखाना चाह रहा हूँ। बहुत आसान सी चीज है, कोई ऐसा नहीं है, बहुत सारे लोगों ने देखा होगा लेकिन शायद गौर ना किया हो, और जिन्होंने नहीं देखा हो वो भी देख ले। तो ये जो हम बातें कर रहे हैं ये बहुत लंबी चौड़ी नहीं है, कोई ऐसा साइंस नहीं है बहुत बड़ी, सिर्फ ये है कि ईशा सुहेल किधर है? ईशा सुहेल, ईशा सुहेल सर, उसके नेट का थोड़ा सा इशू हुआ है आज, उसकी लाइट नहीं आ रही रात से। अच्छा जी, ये देखें जी, तमाम लोग देखें, ये कोई भी सीक्वेंस मैंने NCBI के न्यूक्लियोटाइड डेटाबेस से खोला है, तो ये जो सारी आपको इन्फॉर्मेशन नजर आ रही है ये जेनबैंक कहलाती है। ठीक है सर, ये हमें स्क्रीन शेयर नहीं हो रही आपकी, ये वो ई-बुक खोली हुई है। ये देखें, ये न्यूक्लियोटाइड NCBI के अंदर न्यूक्लियोटाइड में जाकर मैंने एक सीक्वेंस खोला है, बोबैलस बोबैलस हैप्लोटाइप DLRI7 साइटोक्रोम बी जीन पार्शियल CDS माइटोकॉन्ड्रिया। तो इसका स्टाइल, इसमें जो कुछ लिखना है ये सारे का सारा हमें ये NCBI वाले बताते हैं। ये सीक्वेंस मेरे अपने हाथ का सबमिट हुआ हुआ है और ये मेरा ही काम है, और इसमें हमने ये सारा क्यों लिखा हुआ है, क्योंकि जब हम ये सबमिट करवाते हैं तो वो कहता है जी कि आप यही सारी चीजें लिखें। ये जेनबैंक का सीक्वेंस है, इसकी समरी आप देखना चाह रहे हैं समरी देख लें, जेनबैंक फुल देखना चाह रहे हैं, फास्ट ए टेक्स्ट ग्राफिक ASN रिवीजन हिस्ट्री एक्सेशन नंबर GI, ये वो सारी चीजें हैं जो आपने अभी किताब के अंदर पढ़ी है। ठीक है जी, वो आपसे ये सारा सीक्वेंस इस फॉर्म में इसलिए मांगता है कि इस डेटाबेस के ऊपर जब उसके ये जो डेटा मॉडल्स हैं वो एल्गोरिथम्स इसके ऊपर वो सॉफ्टवेयर या वो प्रोग्राम काम करेंगे, और इस डाटा बैंक को उसने लिंक कर दिया हुआ बेशुमार चीजों के साथ, जैसे कि इस पूरे के ऊपर आप रन ब्लास्ट कर सकते हैं, इसमें पिक प्राइमर कर सकते हैं, हाईलाइट सीक्वेंस फीचर कर सकते हैं, फाइंड इन दिस सीक्वेंस इसके प्रोटीन सीक्वेंस, इसका पबमेड, इसकी टैक्सोनॉमी। या आपने जब ये चैप्टर पढ़ा होगा तो आपने देखा होगा ये सारी चीजें हल्की हल्की उसने बताई है आपको, कि इस सीक्वेंस के साथ बाकी तमाम डेटाबेसिस जो हैं उसको भी उसने लिंक किया हुआ। रन ब्लास्ट करेंगे तो आपको उस पेज पे ले जाएगा और ऑटोमेटिकली ये देखें ऑटोमेटिकली आपको ये वाला सीक्वेंस जो है इसका जो एक्सेशन नंबर है वो आपको उधर ऑटोमेटिकली पेस्ट कर देगा।
तो ये जहर हमारे लिए, ये देखें ये हमारे लिए तो बहुत छोटी छोटी चीजें हैं, लेकिन डेफिनेटली एक सीक्वेंस को अब ये प्रोग्राम किया गया है कि जब ऑटोमेटिकली रन ब्लास्ट यहाँ पर दबाया जाए तो इसका एक्सेशन नंबर ऑटोमेटिकली इस खाने में आ जाए और रन और ब्लास्ट खुल जाए। ये दूसरे चैप्टर का सारा मकसद सिर्फ ये है कि उसके बैकग्राउंड के ऊपर ये पूरी की पूरी कंप्यूटर से कंप्यूटर प्रोग्रामिंग चल रही है। इसी तरीके से ये जेन बैंक का आईडी है JF946525, ठीक है जी, और ये जेन बैंक फॉर्मेट खुला हुआ है, उसमें उसका ये लोकस है, इतने बेस पेयर है, ये डीएनए सीक्वेंस है, ये लीनियर सीक्वेंस है, और ये 17 सितंबर 2012 को आया था। इसकी डेफिनेशन क्या है, ये बोबेलस है, हैप्लोटाइप इसकी NR7 है, साइटोक्रोम बी है, पार्शियल सीडीएस है, एक्सेशन नंबर है, ये इसका वर्जन है, ये आप देखें वर्जन 0.1.2.3.5, ठीक है जी। सोर्स माइटोकॉन्ड्रिया, बोबेलस वाटर बफलो जो होती है उसके माइटोकॉन्ड्रिया का सीक्वेंस है, मज के ब्लड लिया गया और उस माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए माइटोकॉन्ड्रिया का डीएनए एक्सट्रैक्ट किया गया और उस डीएनए के सीक्वेंस के ऊपर जो काम भी किया गया वो पेपर पब्लिश्ड है इसके, और ये उसका सीक्वेंस बाद में सबमिट करवा दिया। ऑर्गेनिज्म क्या है, ऑर्गेनिज्म ये बोबेलस है, ये यूक्रियोटा है, मेटाजोआ है, कॉर्डेटा है, ठीक है जी, क्रैनिएटा है, वर्टिब्रेटा है, ये उसकी बाइफल्केशन है, मेमेलिया है, यूथेरिया है, ठीक है, रूमिनेंट्स है, पोर्सिरा बोविडी है, और उसके बाद बॉल, यानी कि ये आपको पूरे का पूरा किंगडम से शुरू होकर आपको उसकी स्पीसी पता, किंगडम से शुरू होकर उसकी किंगडम है, फाइलम है, क्लास है, ऑर्डर है, ठीक है, और वो जीनस है और स्पीशीज है, तो वो पूरे उसकी पूरी की पूरी आपको बताता है। रेफरेंस ये एक से लेकर 1100-1300 के ऑथर्स इसके, ठीक है जी, ये ऑथर्स हैं इसके, इसमें पहले मेरा नाम है और फिर मेरे सुपरवाइजर हैं, उसके बाद ये जो सीक्वेंस है ये इसको टाइटल क्या दिया गया, इसको दिया गया मोलेक्युलर फाइलोजनी ऑफ द पाकिस्तानी रिवराइन बफलो बेस्ड ऑन जेनेटिक वेरिएबिलिटी ऑफ द माइटोकॉन्ड्रियल साइटोक्रोम बी जीन्स। ये पब्लिश किसमें है, ये पब्लिश पेपर हुआ है मोलेक्युलर बायोलॉजी रिपोर्ट्स के अंदर, इसका बाद भी उसने जिक्र किया, उसने कहा कि जो सीक्वेंस आपने सबमिट करवाया हुआ है उसको लोकस लिंक, उसके लोकस को लिंक किया गया है। मारिया अकमल, अब्दुल रहमान भाई, उसामा जफर, तो उसको लिंक किया गया है। ये वाला जो सीक्वेंस है ये देखें पब मेड के इस जगह पर पड़ा हुआ है, इसको अभी खोलते हैं हम, ठीक है जी, और ये इसके सारे ऑथर्स हैं, और ये अब ये देखें कि हमें जो चीज नजर आ रही है उसके पीछे सारे के सारे डाटा पे लिंक किए हुए हैं, और ये लिखना एक फुल फ्लेज काम है, प्रोग्राम लिखना ये भी हर चीज को किस जगह पर आपने इसको, ये देखें दो चीजें, ये एक्सटर्नल लिंक मैंने आपको एक ये बताया, एक एक्सटर्नल लिंक ये बताया, ठीक है जी। तो हाँ वो क्या है कि ये वाला जो सीक्वेंस है, ये देखें ये वाला जो सीक्वेंस है ये इसकी प्रोटीन है, तो ये वाला सीक्वेंस किस पेपर के अंदर पब्लिश हुआ है, तो वो पब्लिकेशन भी यहाँ पर पड़ी हुई है और वो सीक्वेंस सारा कुछ उसके भी ये पड़ा हुआ है। ये देखें ये एक 2012-13 का पेपर है, ये आर सैफ, सैफ आर वसीम, और ये, और आप यहाँ पर ये, और ये पबमेड का आई डी उसने दिया हुआ है, ठीक है जी, तो आप इसका फुल टेक्स्ट भी यहाँ से ले सकते हैं। उसके बाद है जर्नल्स, रेफरेंस, ऑथर्स, टाइटल, जर्नल, दोबारा अब फीचर आ गई, फीचर में आ गया इस सीक्वेंस का, लोकेशन क्वालिफायर, उसने कहा कि एक से लेकर 1113 जो सारे का सारा जो सीक्वेंस है ना, ये सारे का सारा सीक्वेंस माइटोकॉन्ड्रिया का सीक्वेंस है, और आइसोलेट इसका NR664 है, जीनोमिक डीएनए है, ब्लड में से लिया गया था, सोर्स ब्लड है, ठीक है, डाटा बैंक टैक्सोन में अगर जाना चाहते हैं तो टैक्सोनी में चलेगा, बेशुमार आप अगर देखें एक ही जगह पर आपको इतने रेफरेंसेस उसके मिल रहे हैं, हैप्लोटाइप जिसका नाम ये कंट्री पाकिस्तान है, कलेक्शन बाय तनवीर हुसैन है, पीसीआर प्राइमर जो है ये फॉरवर्ड ये लगे थे, ठीक है जी, रिवर्स ये लगे थे, जिससे ये वाला सीक्वेंस एम्पलीफाई हुआ है, जिससे ये वाला सीक्वेंस एम्पलीफाई हुआ है, उसके प्राइमर के सीक्वेंसेस की इंफॉर्मेशन भी हमने दी हुई है, ठीक है जी, ये देखिए उसके प्राइमर के सीक्वेंसेस, ये फॉरवर्ड ये हैं, रिवर्स ये हैं, उसके बाद ब्रीड ये जो है वो नीली रावी है, उसके बाद इसका जो सीडीएस है,
CDS को आप करेंगे तो ऐसे सारे का सारा ये देखें, सॉरी ये पहले ये इस कलर का नहीं था, आपने CDS किया तो उसने कहा ये सारे का सारा कोडिंग DNS सीक्वेंस है, एक ही कोडॉन है उसमें और ये साइटोक्रोम भी है, इसी तरह प्रोटीन आईडी का उसने लिंक आपको लहदा दिया, ठीक है जी। अब हुआ क्या है, आप वही सीक्वेंस प्रोटीन में आ गए हैं, पहले हम किस में थे, पहले हम ये देखें न्यूक्लियोटाइड में थे, उसके बाद मैंने प्रोटीन का लिंक किया है तो प्रोटीन के लिंक को उसने वो देखे, वो प्रोटीन दे दिया उसने, ये उसकी प्रोटीन है और कितनी प्रोटीन्स हैं उसने खुद खुद देखी है, एक से लेकर 379 अमीनो एसिड्स, ठीक है जी। एक प्रोटीन है बन रही 9 से 2 रीजन की साइट ये है, ठीक है जी, दूसरा रीजन ये है, ठीक है। तो उसने ऑटोमेटिकली उस डेटाबेस के पीछे जो एल्गोरिथम लगा हुआ है उस हिसाब से वो उसकी प्रोटीन प्रेडिक्ट करता जा रहा है और आपको बताता जा रहा है, ठीक है जी। ये था, ये देखिए ये जेनपेप्ट, ठीक है। अब ये फॉर्मेटिंग किस हवाले से है, ये जेनपेप्ट को ये सारे प्रोटीन रीजन साइट ये उसने जो फॉर्मेट है ये जेनपेप्ट फॉर्मेट है, ये जो फॉर्मेट है जेन बैंक फॉर्मेट, समझ आ रही है जो मैं खप रहा हूं, ठीक है। ये जेन बैंक है, ये टैक्सोनॉमी मैंने पहले खोली थी तो ये टैक्सोनॉमी आ गई, तो ये जो है ये जेनपेप्ट है, ठीक है जी। अब जेनपेप्ट को देख लें आप, तो जेनपेप्ट में ये चीजें हैं, प्रोटीन है, रीजन है, साइट्स है, ये आपको जेन बैंक में नजर नहीं आती है, ये जो जेन बैंक खुला हुआ है इसके अंदर ये आपको सिर्फ सोर्स और CDS नजर आ रहा है और प्रोटीन नीचे बनी हुई है, ठीक है। और डेटाबेस जो खुला हुआ है वो है न्यूक्लियोटाइड, जब हमने इसका प्रोटीन को क्लिक किया तो प्रोटीन को क्लिक करने के बाद ये आ गया अंदर का जेनपेप्ट और उसके अंदर ये सारी इसकी फीचर शायद ऊपर से सेम ही है लेकिन ये नीचे डिफरेंट हो, ये प्रोटीन इतने से इतने तक, ठीक है जी। अब ये एक एक्सटर्नल सोर्स ये आ था, हमने क्लिक किया और उस नंबर पे, अच्छा ये वो पेपर वाला था, ये वो पेपर है, तो ये मेरा पेपर 2012 में छपा था, इसको आप ये देखें PDF इसका खरीद सकते हैं आप, ठीक है। बड़ी देर हो गई थी मैंने इसको देखा, एनी हो अच्छा जी, ये फॉर्मेट हो गया जेनबैंक जेनपेप्ट। अच्छा उसके बाद उसने जिक्र किया हुआ फास्ट ए फॉर्मेट का, ये जो आज हमने चीजें पढ़ी हैं ये है फास्ट ए, तो आप फास्ट ए फॉर्मेट में जाएंगे तो फास्ट ए फॉर्मेट के अंदर उसने कहा हुआ है कि ये यहां से स्टार्ट हो, ठीक है जी। उसने किताब के अंदर कहा हुआ है कि वो फास्ट ए फॉर्मेट आपका वो ग्रेटर देन के साइन से स्टार्ट होता है, ये देखें, ठीक है जी। तो फर्क सिर्फ इतना है कि आपका यहां से स्टार्ट हो रहा है और ऊपर वाली सारी इंफॉर्मेशन स्किप हो गई है, वी आर ओनली इंटरेस्टेड इन अ सीक्वेंस, तो ये जो सीक्वेंस है ये उसने आपको दे दिया। अब ये वाला सीक्वेंस आप यहां से उठाते हैं और मजीद जो कुछ भी इसके साथ करना होता है, आपने इसका फाइल जेनेटिकली डेवलप करना है, आपने सीक्वेंस को मजीद एनालाइज करना है, डाउन स्ट्रीमिंग वो बेशुमार चीजें हैं, तो वो आप इसका आप सिर्फ सीक्वेंस में इंटरेस्टेड है तो आप जस्ट अब ये देखें फास्ट ए फॉर्मेट में आ गया, ठीक है जी। इसी तरीके से अब आप इसकी ग्राफिक्स में जाना चाह रहे हैं तो आप इसकी ग्राफिक्स में चले जाएं और ये आपको उसी फॉर्मेट में ले जाएगा जो हमारा जीनोम डाटा व्यूअर वाला फॉर्मेट, ठीक है जी। अब ये देखें ये वही जीन उसको उसने खोल दिया है और ये वो सीक्वेंस है और अब ये जो सीक्वेंस आप ये देखें कि ये लेफ्ट टू राइट है, लेफ्ट टू राइट चल रहा है, इसका मतलब ये है। अब इसके ऊपर आप क्लिक करें किसी के ऊपर तो ये बता रहा है कि ये सारा CDS है, पार्शियल स्टॉप कोडॉन इसके अंदर आते हैं, साइटोक्रोम बी है, लोकेशन 1 से लेकर 1137 है, न्यूक्लियोटाइड की लेंथ 1137 है, अमीनो एसिड जो है वो इसके अंदर 379 अमीनो एसिड्स हैं, ठीक है जी।
और ये सी डी एस है, प्रोटीन पोजिशन यहाँ से स्टार्ट हो रही है, डाउनलोड करना है ये कर लें, ब्लास्ट इसका करना है तो ये ब्लास्ट चले जाए, ब्लास्ट प्रोटीन करना, प्रोटीन का ब्लास्ट करना है तो ऑटोमेटिकली क्या करेगा, इस सीक्वेंस की प्रोटीन बनाएगा और उस प्रोटीन के सीक्वेंस को ब्लास्ट करेगा। फर्स्ट क्या, मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ देखें, यस पहले जब हमने इसको ब्लास्ट अगर फर्ज किया ये देखें, जब हमने पहले ब्लास्ट का क्लिक किया था तो ये ब्लास्ट एन खुला था, ब्लास्ट एन खुला था और उसके नीचे ऑटोमेटिकली उसका सीक्वेंस खुल गया था जो भी है, तो आप इसको ब्लास्ट कर लें तो सीक्वेंस ब्लास्ट हो रहा है, सीक्वेंस विद द अदर सीक्वेंसेस। अब मैंने क्या किया है कि अब मैंने प्रोटीन ब्लास्ट, ठीक है, तो मैंने क्या किया, मैंने प्रोटीन ब्लास्ट, जब मैंने प्रोटीन ब्लास्ट किया है तो अब उसने ब्लास्ट पी खोला है ऑटोमेटिकली, पहले ब्लास्ट एन खुला था, सीक्वेंस सीक्वेंस के साथ अलाइन हो रहा था, अब उस सीक्वेंस की ऑटोमेटिकली प्रोटीन जो है वो डिफरेंट अदर प्रोटीन के साथ अलाइन हो, पहले ब्लास्ट एन जो है वो सीक्वेंस डीएनए